क्या आपको पता है, बार बार जम्हाई आना आलस नहीं होता। जब दिमाग को लगता है कि ऑक्सीजन थोड़ी कम और कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो रही है, तो वो शरीर को सिग्नल भेजता है, गहरी सांस लो। यही सिग्नल जम्हाई बनकर बाहर आता है। इसके अलावा जब दिमाग थक जाता है और उसका टेम्परेचर बढ़ने लगता है, तो जम्हाई एक तरह से ब्रेन कूलिंग सिस्टम की तरह काम करती है। दिमाग का अलर्ट सिस्टम जब स्लो होने लगता है, तो जम्हाई एक रीसेट बटन बन जाती है, ताकि ध्यान फिर से जाग सके। अगर बार बार जम्हाई आ रही है, तो ये दिमाग का साफ मैसेज है, रेस्ट चाहिए। ये जानकारी केवल जागरूकता के उद्देश्य से दी जा रही है।